Earth Infrastructures Limited is yet another company which claims to carve a niche in the real estate market. Meet the senior manager Bilal Aslam, and it will become quite clear how the group does business. Cobra Post reporter wants to know what percentage of the transaction amount can be adjusted against black money. Aslam replies without batting an eyelid. Bilal Aslam tells the reporter that there is the standard option that accommodates 50% of the amount in black. However, he will go the extra mile to raise the bar to 60%. In his words, 50-50 ka option last hota hai. Agar aap kahoge to 60-40 karwa dunga. And the senior manager of Earth Infrastructures Limited will do one better. He can arrange for the cash to be collected overseas through Hawala. Ya to India se bahar, nahi to fir Bangalore aur Chennai ke ye jagah se aap kara lenge to mere liye aur aasani ho jayegi. Chennai se kara lenge. आप हमें बता देना पेमेंट कहाँ से उठवानी हो, कितने उठवानी हो, हमारा टेंशन है पेमेंट ला। ये तो अगर आप इंडिया से बाहर कहाँ बोलो, मलेशिया, दुबई, सिंगापुर, इन सब जगहों से अगर आप बोलो तो वहीं मैं करवा लूँगा चार दिन के अंदर जब बोलो। तो डील तो फाइनल हो गया, डील तो फाइनल बात है। मलेशिया, दुबई, सिंगापुर, बैंकॉक, जहाँ से आप कहोगे हम खुद उठा लेंगे पेमेंट। चलो फिर ठीक तब तो बहुत अच्छी बात है, हमारे लिए सबसे अच्छी बात है। This is astonishing customer service in the very first meeting with a senior manager. Bilal Aslam reassures the reporter that he will organize the cash to be collected from any part of the world. He says, Malaysia, Dubai, Singapore, Bangkok, जहाँ पर आप कहोगे हम खुद ही उठवा लेंगे payment. Earth Infrastructures Limited seems to have a wide network of financial dealings across the world. And the next meeting with the top management of the group verifies the claims of this manager. Atul Gupta is the joint managing director of Earth Infrastructures Limited. Turns out, he is the man known for achieving on time every time. Ask him how much of black money he will adjust in this transaction and pat comes the answer. 60% kar lenge. तब तो सर सोने पे सुहागा है हमारे लिए, सर हम चाह रहे थे कि 60 से प्लस मतलब अप्रॉक्स 50 ऊपर जाए। तो सर इसमें रजिस्ट्रेशन होने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना सर? रजिस्ट्रेशन में बेसिकली सर्कल रेट से जो एक टेक्निकल रहा है कि सर्कल रेट 1200 रुपये है सर सर्कल रेट। अच्छा तो जो 50-50 कर लीजिए नहीं अगर 60% मेरे लिए वो बहुत ही मतलब 50-50 कर लीजिए। अच्छा अगर 60 हो जाता तो सर मेरे लिए बहुत बढ़िया रहेगा। तो मेरे दुख होने के वजह से यही बात हो पाएगी, देखिए मैं आपको सारी स्कीम खोल दूँ और आप भी आगे बात करें, पहले अगर सोचने के बैठ जाइए। ठीक है वो तो मैं कल परसों बैठ जाऊँगा, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी वो आउट ऑफ इंडिया की बात, हाँ सर जो पेमेंट मैं चाह रहा था वो सब मैं ठीक है वो हो जाएगा पॉसिबल, वो सब मैं बता देता हूँ। अच्छा पॉसिबल है। Gupta reassures the reporter that he will take care of his black money. He will also organize for the money to be collected through Hawala. However, Gupta will engage in further conversation only after the reporter shows him a token amount. He says, Sir, token lekar baithenge tabhi baat ho payegi. Pehle ek baar token leke baith jaiye. Present at the meeting is Associate Vice President of the group, Bushra Aslam, who reassures the reporter with disturbing clarity. Listen in. मैं ये बताइए कि ट्रांजैक्शन बाहर हो जाएगा या नहीं? बाहर आप कैसे कह रहे हो ट्रांजैक्शन मतलब? मतलब कि जो ब्लैक का जो होगा वो मैं जा रहा हूँ इंडिया से कहीं बाहर ट्रांजैक्शन हो जाए। हम वहाँ से उठवा लेंगे पैसा। हाँ हाँ हो जाएगा ट्रांसफर, कोई परेशानी नहीं। मतलब कहाँ आप? सर हमारे यहाँ मतलब हम ट्रांसफर से उठाते हैं, आप कहोगे कहीं भी ठीक है ना, वो हम वहीं से आप मुझे बताओगे मुझे यहाँ से पैसा देना है, हमारा बंदा वहाँ मिलेगा आपको, आपको एक पर्ची देगा कच्चे की ये है और वो पैसा उठा लेगा, हम यहाँ से आपको कंफर्म कर देंगे, हमारे पास कंफर्मेशन है। ओके तो मतलब दुबई वगैरह में हो जाएगा? हाँ।
कहीं भी, मतलब ब्लैक वाली बात कर रहा हूँ, व्हाइट की बात नहीं कर रहा हूँ सर। हवाले के थ्रू होगा, सब हो जाएगा। अच्छा, हवाले के थ्रू हो जाएगा वो सब कुछ, हम खुद रेगुलर की ट्रांजेक्शन करते हैं। अच्छा, तब तो आप लोग एक्सपीरियंस हैं, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं। इफ ब्रेविटी इज द सोल ऑफ द विट, बुशरा असलम टेक्स इट टू अ डिफरेंट लेवल। द एसोसिएट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द ग्रुप अशोर्स द रिपोर्टर दैट कलेक्टिंग कैश थ्रू हवाला इज नॉट अ प्रॉब्लम, इट इज रेगुलर बिजनेस फॉर द ग्रुप। इन हर वर्ड्स, वो सारा हवाला के थ्रू होगा, सब हो जाएगा। वो सब कुछ हम खुद रेगुलरली ट्रांजैक्शन करते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। The disturbing clarity and brevity of Bushra Aslam's assurance leaves us speechless.